बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों मेरे पास जो है ना ये वाला इन्वर्टर आया हुआ है बगैर बैटरी सोलर इन्वर्टर। ये 3 किलोवाट का है। तो ये जो है ब्लास्ट हुआ है, तो मैं चेक करता हूँ कि ये कहाँ से ब्लास्ट है। तो ये तो मोस्फेट ठीक लग रहा है और ये भी ठीक लग रहा है, और ये मोस्फेट जो है ये ख़राब लग रहा है, और ये भी ख़राब लग रहा है। ठीक है। और आपने क्या करना है, जब भी इसको बनाना है ना, आपने एक बात का ख्याल रखना है कि मोस्फेट सारे ही निकाल लेने हैं। ठीक है। ये नहीं कि आपने 2 ये ख़राब हैं मैं डालकर चेक करूं और चारों ब्लास्ट हो जाएं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, आपको मोस्फेट चारों निकालने चाहिए। ठीक है। मैं अभी जो है ये निकालता हूं, और निकाल कर जो है इसके जीनियर वगैरह, ठीक है, 15 वोल्ट के जो जीनियर हैं वो भी चेक करेंगे, और दूसरा इसके TLP को भी, ऑप्टो कपलर TLP, यानी कि और फॉर्म में इसको TLP कहते हैं, वैसे है तो ऑप्टो कपलर। तो इन चीज़ों को जो है चेक करेंगे। उसके बाद जो है देखेंगे कि ये जो है और भी इसमें कोई मसला है या बस यही जले हुए थे। तो मैं निकालने की कोशिश करता हूँ इनको। ठीक है, ये वाले निकाल लूँ तो सारे ही मैं निकाल लूँगा। आपने भी ऐसा करना है कि जब भी आप इन्वर्टर रिपेयर करें तो मोस्फेट जो है सारे के सारे निकाल लेने हैं। ये नहीं करना कि मैंने बस 2 जले हुए आए या 3 जले हुए आए तो वो डाल के चेक करेंगे। तो ये अच्छे खासे जो है ना महंगे होते हैं। ठीक है। तो कीमत तो नहीं बता सकते कि कितने का है, मगर अच्छे खासे ही महंगे आते हैं। ठीक है। तो आपने जो है ना रिस्की काम बिल्कुल नहीं करना, इनको निकाल लेना है। ठीक है। ये देखें मैं चारों निकाल लिए हैं। तो इनको जो है मैं चेक करता हूँ कि कौन से मोस्फेट ख़राब हैं। आपने ऐसे इसको पकड़ना है, देख लें ऐसे। ये एनालॉग मीटर है तो ये अगर दूसरा है तो लाल। ठीक है। ये एक ठीक है। ठीक है। दूसरे को चेक करते हैं, ऐसे ही चेक करना है। तो ये भी ठीक है। और तीसरे को चेक करते हैं, आया ये ख़राब है और ये भी ख़राब है। 2 ख़राब निकले। एक KGF के हैं 75 एम्पेयर KDF। ठीक है। ये 2 ठीक हैं और ये 2 ख़राब हैं। तो इनको यहाँ पे रख दिया। अभी इसको जो है मैंने सीधा कर लिया। ठीक है। तो सीधा करने के बाद जो है हम इस पे के जो हैं ये 15 वोल्ट वाले जीनियर ही चेक करेंगे। वो तो ठीक ही होंगे। ये चेक करने हैं मुझे। ये ठीक लग रहा है, और ये भी ठीक लग रहा है। अक्सर जो है ना एक लोगों ने मिथ बनाई हुई है, आप जब भी चेक करें ना इसको, पिन नंबर 2 या 3 जो भी है इसकी, उसको छोड़ दें। आपने उसको जो है रजिस्टर लगा के नहीं चेक करना। आप जब भी चेक करें ना इसको, ठीक है, DC वोल्ट दें और 15 वोल्ट दे के ही चेक करें, क्योंकि आया उससे जो है ना रिज़ल्ट अच्छा आता है। इसमें आपको पता चल जाता है कि ये ठीक है या नहीं है। तो TLP चेक करने का तरीक़ाकार भी मैं बताता हूँ। एक मैं आपको बात बता दूँ, इसके जो है ना ये साइड, ठीक है, नीचे वाली प्रोसेसर वाली साइड, इसकी जो है ये 3 पिनें जो होती हैं ना वो ग्राउंड ही होती हैं, शॉर्ट होती हैं। 3 पिनें मैं आपको चेक करके भी दिखाता हूँ। ये देखें 3 पिनें ही शॉर्ट होंगी। ये देखें, और ये तीसरी, और ये देखें
क्योंकि अक्सर जो है ना ऐसा बताते ही नहीं है। तो ये देखें यहाँ पे मैंने रखी तो ये लाइन आती है ना, ये देखें ये पेन भी शॉर्ट है और ये भी। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो है तो कपलर ख़राब है? नहीं है, आपने इसको यहाँ पे रखना है। और पेन नंबर कितनी है मैं आपको देख के बताता हूँ। पेन नंबर 1, ठीक है। पेन नंबर 1 पे आपने रखना है और पेन नंबर 2 को चेक करना है। देखें रीडिंग आ रही है, ठीक है, बराबर की रीडिंग आनी चाहिए। 1K से कुछ नीचे है, सारी ऐसी रीडिंग आएगी। देखें 1K से कुछ। और आपने जो है इन दोनों को चेक करना है अंदर की तरफ से जो है, ठीक है। ये 8 नंबर पेन, ठीक है, 7, 6, 5, ये इसके साथ जो है ना शॉर्ट नहीं होनी चाहिए। ये देखें, ये बाहर वाली है, ये बिल्कुल रीडिंग नहीं दे रही। एक 8 नंबर रीडिंग दे रही है और ये 2 नंबर ये रीडिंग दे रही है, ठीक है। और ये भी रीडिंग दे रही है और ये नहीं दे रही। आपने इस तरीके से इसको चेक कर लेना है। और इसको जो है ना, ये आपने यहाँ से भी चेक कर लेना है कि ये कोई कैपेसिटर वगैरह तो शॉर्ट नहीं है। आपने तसल्ली कर लेनी है। उसके बाद आपने क्या करना है, ये इसका स्विच पिन है, ये स्विच पिन है। आपने क्या करना है, इसको जो है ना आपने शॉर्ट कर देना है। ये शॉर्ट हो गई। आपने करना क्या है कि इसको जो है ना ग्राउंड के साथ भी चेक कर लेना है कि आया ये जो है ये शॉर्ट तो नहीं है। ये शॉर्ट नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो सॉरी, मैं जो है ये गलत बता रहा था, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव, क्योंकि इसका जो है ना वो ये सप्लाई जो है वो डायरेक्टली डीसी से ऑन होती है और ये जो है इसका जो स्विच ऑन ऑफ होता है ना वो यहाँ पे लगता है। तो इसके लिए मैं सॉरी करता हूँ कि मैंने आपको गलत कहा। तो ये इसकी जो है ग्राउंड है और ये जो है पॉजिटिव है 15 वोल्ट की। तो मैं जो है इसको सप्लाई लगाता हूँ। सप्लाई लगाने के बाद आपको बताता हूँ। तो ये जो है मैंने ये ब्रिज बनाई हुई है सप्लाई, तो मैंने ये लगा ली है, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये इसका नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, और मैंने ये इस वाली सप्लाई भी लगा दी। अभी जो है इसको 220 लगाते हैं डीसी। ये जो है ये ना समझें कि मैंने डायरेक्ट ही 220 दे दिए हैं। जो उस्ताद हैं तो वो समझ जाते हैं कि 220 देने का तरीका कन्वर्टर में कौन सा है। मगर जो अभी भाई सीख रहे हैं ना, उनके लिए मैं इसमें 220 दूंगा और यहाँ से 220 दूंगा, तो यहाँ से डीसी वोल्ट बनेंगे, ठीक है ना। तो मैं आपको क्लियर कट बता दूं, क्योंकि अक्सर दोस्त जो नए होते हैं तो क्या सोचते हैं कि सर ने शायद जो है इसको 220 ही दे दी है। तो सर नहीं, बिल्कुल नहीं, 220 मैंने बिल्कुल नहीं इसको दी। और इसको जो है मीटर को यहाँ पे रखते हैं, इसको थोड़ा सा यहाँ से खिसकाते हैं। तो
अभी जो है सारा मामला क्लियर है और मैं जो है ये 220 दे रहा हूँ और मैंने जो है इसको 12 वोल्ट भी दे दिए, 14 वोल्ट। अभी जो है इसकी बेसिंग वगैरह चेक करते मैं दिखाता हूँ कि मेरी झूठ की आदत बिल्कुल नहीं है। आप देखें 268 वोल्ट मैंने दे दिया है और यहाँ पे देखें कि मैंने कितने वोल्ट दे दिए हैं, क्योंकि ये जो है ना फेक वीडियो मुझे बनाना बिल्कुल नहीं आता। अक्सर दोस्त कहते हैं और अक्सर दोस्त जो है ना घुमा फिरा के बात करते रहते हैं कि ये है फ़लाँ है, तो मुझे जो है घुमा फिरा के बात करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और मैंने जो है ये यहाँ पे रखा, देखें आपको नज़र नहीं आ रहा, तो मैंने ये जो है यहाँ पे रखा और यहाँ पे चेक करते हैं कि हमारे वोल्टेज जो है तो 31 आ रहे हैं, ठीक है। और इसमें चेक करते हैं कितने आ रहे हैं, इसमें 5 से कुछ ऊपर थे, ठीक है। और इसमें 5-6 वोल्ट आ रहे हैं और इसमें 36, इसमें 31, ठीक है, और इसमें 36। और यहाँ पे देखते हैं कि कितने आ रहे हैं, तो 38, 39। और इस पे देखते हैं कितने आ रहे हैं, 32। और इस पे देखते हैं 5-6 और यहाँ पे, ठीक है। और TLP की पिन नंबर 2 पे 0.7 देख लें और 0.7 ये बराबर है। और यहाँ पे जो है ना 5 से 6, 7 आने चाहिए। ये देखें, समझ लें 5.5, 6, 7 ठीक है, क्योंकि अभी जो है 220 थोड़ी सी कम है, सोलर मैंने लगाया हुआ है। तो ये देखें यहाँ पे बिल्कुल ओके हैं और इसके ऊपर भी 32 हैं और इसके ऊपर जो है 37 हैं। वो नीचे आ जाएंगे, कोई मसला नहीं है, नीचे आ जाएंगे। तो ये टार्क वगैरह वोल्ट होते हैं, तो ये अक्सर ही ऐसा करते रहते हैं। तो मैं इसको डिस्चार्ज करता हूँ। डिस्चार्ज के बाद जो है चेक करेंगे क्या आया। और डिस्चार्ज करने के बाद, बल्ब करने के बाद ना आपने जो है ना इसके ऊपर चिमटी रख के भी देखना है, क्योंकि आप जब भी मॉसफेट लगाएंगे तो इसमें जो है उसको 1 वोल्ट भी काफ़ी है। अगर गेट पे 1 वोल्ट लग गया ना तो भी मॉसफेट ख़राब हो सकती है। और मैं इसको सीधा कर लेता हूँ, ऐसे ही सीधा कर लेते हैं इसको। अभी जो है अभी इसको दोबारा 220 देते हैं। दोबारा 220 देते हैं और दोबारा मैं आपको चेक करा के दिखाता हूँ कि ये यहाँ पे इसको चेक कर लेते हैं कि हमारे जो है 12-14 वोल्ट भी आ गए या नहीं। तो 14 वोल्ट आ गए। और मैं जो है यहाँ पे इसको ग्राउंड करता हूँ और लीनियर पे ही चेक कर लेते हैं, ठीक है। 37 वोल्ट और ये 5-6 वोल्ट और ये भी 5-6 वोल्ट और ये 33 वोल्ट। तो कोई मसला नहीं है, यहाँ पे 36-37 हैं तो कोई मसला भी नहीं है, ठीक है। और TLP ये देखें 5 वोल्ट और इस पे देखते हैं 32 वोल्ट
और ये जो है ये नेटवर्क होता है। और यहाँ पे 2 नंबर पिन पे जो है 164 वोल्ट, और यहाँ पे कितने बन रहे हैं, तो यहाँ पे कम अज़ कम 2 से 3 वोल्ट बनने चाहिए, देखें। और अक्सर जो है ना मसला का क्या आता है इसमें, और मसले कम ही आते हैं, अक्सर प्रोसेसर ही ख़राब हो जाता है कभी कभार। तो इसमें मसला कौन सा आता है कि अंडर वोल्ट का मसला आ जाता है और ओवर वोल्ट का भी मसला आ जाता है, ठीक है। अंडर वोल्ट और ओवर वोल्ट, ठीक है। अंडर वोल्ट का जब मसला आता है ना, तो आपने, मैं इसको यार थोड़ा सा बल्ब से डिस्चार्ज कर लूँ, शॉक लग जाएगी यार। हाँ, तो मैंने इसको डिस्चार्ज कर लिया। तो आपने क्या करना है, ये वाली 100 के की रजिस्टर होगी यहाँ पे, ठीक है। एक ये है, दूसरी यहाँ पे ये है। तो इनको आपने निकाल के इनकी वैल्यू चेक करनी है कि 100 के की जगह जो है वो कम तो नहीं हो गई, ठीक है। अंडर वोल्टेज और ओवर वोल्टेज, ये नेटवर्क है। पिन नंबर 2 का ही मसला होता है। पिन नंबर 2 पे जो है ना, और पिन नंबर 2 जो बनती है वो 1 और 2, ठीक है, ये वाली बनती है। तो इसको जो है ना आपने देखना है पिन नंबर 2 पे के 2.76 वोल्ट आ रहे हैं या इससे ज़्यादा ही आ रहे हैं, ठीक है। तो ये है इसका जो है स्ट्रक्चर सारा। इसमें इतना जो है कोई मसला नहीं है, आप बिल्कुल डरे नहीं, इसको रिपेयर करें। तो आपने जो है बिल्कुल घबरा के इसको जो है ना रिपेयर नहीं करना, आपने तसल्ली में इसको रिपेयर करना है, ठीक है। और ये सोचना है कि मैं इसको जो है रिपेयर कर लूँगा, नहीं छोड़ूंगा इसको, और अच्छे तरीके से और एहतियात से। क्योंकि यहाँ पे जो है ना 220 से अगर जब आप इस पर सोलर लगाते हैं ना 8 पैनल, तो 8 को जो है ना आप 45 से ज़रब देंगे तो आपको उसके वोल्टेज निकल आएंगे कम अज़ कम 350 के करीब, ठीक है। तो उनसे बचना है। और दूसरी बात ये कि इंसान को जो है ना 40 वोल्ट भी काफ़ी है। आप मेरी बात समझना, 40 वोल्ट भी काफ़ी हैं। तो आपने जो है इसके साथ बिल्कुल हुज्जत बिल्कुल नहीं करनी कि ये जो है मैं बस कारीगर हूँ तो मुझे जो है ये कुछ नहीं कहेगा। तो ऐसी बात बिल्कुल नहीं सोचनी, एहतियात करना है, क्योंकि ये डेंजर वोल्ट होते हैं। तो आपने बिल्कुल इसको जो है ना प्यार से और एहतियात से ही इसको चेक करना है, और कंप्लीट करने के बाद जो है आपने इसके ऊपर बिल्कुल, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि इसके ऊपर आपने हुज्जत नहीं करनी कि बस मैं इसका कारीगर हूँ तो मुझे ये कुछ नहीं कहेगा, तो ये गलत बात है। तो आपने बहुत एहतियात करना है, एहतियात के साथ ही बिजली वाली चीज़ों का जो है बिल्कुल एहतियात से ही काम करना है, बिल्कुल एहतियात से। अल्लाह को याद करना है और एहतियात से काम करना है, तो काम सक्सेस हो जाते हैं। मगर परेशान बिल्कुल नहीं तो आपने जिससे सीखा है ना उसको फ़ोन करें, या आपके साथ में अगर वो उस्ताद से बैठे हुए हैं या नज़दीक ही उनकी शॉप है तो आप उस पर चले जाएँ कि सर ये जो है ये मेरे से नहीं हो रहा, तो आप बताएं कि क्या है। तो ऐसा ज़रूर करें। और मैं इसको मोसफेट लगाता हूँ, मोसफेट लगाने के बाद जो है मिलते हैं। तो अभी जो है मैंने इसको जो है 220 दे दी है। अभी मैं आपको जो है वो चेक करके दिखाता हूँ कि अक्सर जो है ना, ये देखें, ये मैंने इसको डीसी पे किया, और यहाँ पे अगर चेक करेंगे ना आप तो यहाँ पे एसी और डीसी आ जाती है। तो उसमें क्या होता है कि मोसफेट या तो उसका जो है
एक लेग टूटी हुई है या वो ब्लास्ट हुआ है और उसकी जो है ना पिन कनेक्शन नहीं है, या आगे से जो है ये जीनियर वगैरह का आपने कोई उल्टा लगा दिया है, जो 15 वोल्ट वाली जीनियर होती है उल्टा लगा दिया है, तो ये आप परेशान ना हो। और ऑप्टो कपलर अगर आपने उल्टा लगा दिया है तो वो जो है मोसफेट काम नहीं करेगा और यहाँ से डीसी और एसी जो है ना दोनों ही वोल्टेज आना शुरू हो जाएंगे। अभी देखें यहाँ पे बिल्कुल डीसी नहीं है, ठीक है, ये 8 वोल्ट शो करता है। मैं अभी जो है इसको एसी करता हूँ, फिर देखें 211 वोल्ट, आपने देखा एसी है। तो आपने ये चीज़ें चेक करनी है, ठीक है। और अभी जो है इसका जो है गेट वगैरह चेक कर लेते हैं। तो देखें 4 वोल्ट आ गए, 32 वाली जगह पे 4 और 6 वाली जगह पे चेक करते हैं कि कितने, 6 वाली पे भी 4 और सब पे शायद 4 ही होंगे। देखें क्योंकि अभी लोड नहीं पड़ा ना, तो ये जो है बस कन्वर्ट कर रहे हैं एसी को डीसी में, डीसी को एसी में। तो आपने इन चीज़ों का बहुत ही ख्याल करना है कि आपने जो है बहुत एहतियात करना है। फिर भी मैं कह रहा हूँ कि क्योंकि ये देखें ये डेंजर वोल्ट होते हैं और मैंने आपको दिखाया भी है कि ये बिल्कुल ख़तरनाक वोल्टेज होते हैं। तो आपने इन चीज़ों को बहुत एहतियात से चेक करना चाहिए और इन चीज़ों को बग़ैर सोचे समझे जो है हाथ भी नहीं लगाना चाहिए। अगर आप इसका काम जानते हैं तो ठीक है, वरना आप इससे दूर ही रहें तो बेहतर होगा आपके लिए। तो मेरे भाई मैं आपको जो भी बता रहा हूँ ना सच बता रहा हूँ, मगर एक बात भी मेरी जो है वो गलत 2 नंबरी में नहीं है। अगर आपको कोई बात मेरी जो है वो 2 नंबरी लगती है तो आप कमेंट में बता दें कि सर आपकी जो है फलां बात जो है 2 नंबरी थी, तो मैं उस बात पे आपसे माजरत भी करूँगा और उसी बात को जो है ना सुलझाने की कोशिश भी ज़रूर करूँगा। अगर किसी वजह से, ठीक है, आपसे 220 जो है वो गलत लग जाती है किसी भी वजह से, तो ये ब्लास्ट नहीं होता। आप जो है ये ब्लास्ट एक वजह से ज़रूर होगा, अगर आपने जो है ना सोलर की जो है उल्टी लगा दी। अगर 220 की आपने डीसी उल्टी लगा दी ना तो पीछे से बल्ब शो हो जाएगा, ये ब्लास्ट बिल्कुल जलेगा बिल्कुल भी नहीं। तो कुछ देर के लिए नहीं चलेगा, ये नहीं कि आप लगा कर भूल ही गए, तो बस इतना ही। अगर कोई आपको इसमें मसला नहीं समझ आ रहा तो आपने ज़रूर बताना है। और ये जो है ये वही सेक्शन है जो ओवर वोल्ट और अंडर वोल्ट का मसला था, इसी जगह में आता है। ये 100 के की नेटवर्क रजिस्टर होती है, उसको ना उन्होंने है डिवाइडर सर्किट बनाया हुआ होता है, तो आपने उसी जगह पे चेक करना है इसको। अपनी दुआओं में याद रखिए और मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना है और शेयर भी दोस्तों के साथ ज़रूर करना है। आप जो है किसी भी जगह से मेरा चैनल वीडियो देखते हैं तो आप जो है उस लिंक को क्लिक ज़रूर कीजिए, क्योंकि ऐसे देखने से जो है मेरी और अच्छी वीडियो आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि आपने वीडियो देखी ख़त्म हो गया, आप मेरे चैनल पे नहीं गए। तो आपने जो है ना लिंक पे क्लिक करना है, लिंक के बाद आपको सीधा सीधा मेरे यूट्यूब चैनल पे चले जाएंगे और उसमें और भी बहुत सारी अच्छी वीडियो हैं, तो आपने वहाँ पे देखनी है। तो अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।